फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स एफ एफ के होने वाले अगले इजलास से पहले पाकिस्तान ने जैश ए मोहम्मद के मुखिया मौलाना मसूद अजहर की गिरफ्तारी का मुतालबा किया एंटी टेर्रजम कोर्ट ए टी सी गुजरेवाला ने पाकिस्तान हुकाम के इजहार पर आलमी दहशतगर्द मसूद अजहर पर दहशतगर्दी को माली तान फराहम करने का इल्ज़ाम में अगले जुमह को अदालत में पेश होने का हुक्म दिया हिंदुस्तानी हुक्म इस अमल पर अपनी राय रखते हुए कहा कि ये इस महीने और फरवरी में होने वाले एफ एफ अजलास के मद्देनज़र किया गया है ताकि पाकिस्तान ख़ुद को सिया फहरिस्त में दाखिल होने से बचा सके तंजीम जैसे मोहम्मद को एफ़ ए टी एफ ने दहशत गर्दी को माली ताउन के लिए ब्लैकलिस्ट कर रखा है और हिंदुस्तान ने पहले ही पुलवामा हमले में जैश मोहम्मद और मसूद अजहर के अहम किरदार होने के तमाम सबूत पेश कर चुके हैं पाकिस्तान को साल 2018 में एफ ने ग्रे फहरिस्त में शामिल कर दिया था और साथ 2019 के आखिर तक दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का जोर डाला था लेकिन इस अजलास में कोरोना वबा के सबक तखिर हो गया